हेलो फ्रेंड्स, ये मेरा पर्सनल यूट्यूब चैनल है। इसमें मैं स्टूडियो से रिलेटेड हमारे रिकॉर्डिंग कैसी होती है या इस पे इंस्ट्रूमेंट कैसे प्ले किए जाते हैं, इस पर मैं कभी कभी वीडियो बनाया करूँगा और कभी कभी रिकॉर्डिंग की टेक वगैरह की फुटेज डालता रहूँगा। आप चाहे तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज हम एक हमारे स्टूडियो पे नया मेहमान आया है, एक इम्पैक्ट LX49 मिडी कीबोर्ड। तो चलिए अब इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। ये रहा हमारा, एक सेकंड मैं कैमरा घुमा लेता हूँ। ये घूम गया, कोई बात नहीं, ऐसे देख लेते हैं। ये रहा मेरा इम्पैक्ट का LX49 की मिडी कीबोर्ड। आइए देखते हैं इसके अंदर क्या निकलता है। ये किया हमने इस बॉक्स को ओपन और इसे मैं इधर रख देता हूँ। ये रहा हमारा मिडी कीबोर्ड, इम्पैक्ट LX49 की ब्रांडिंग। इधर हमारे सैम्पल पैड्स दिए हुए हैं और इधर हमारी साउंड्स की नॉब्स दी हुई है। अटैक, डीके, सस्टेन रिलीज़, अटैक, डीके, सस्टेन रिलीज़, वॉल्यूम। और यहाँ पर हम बैंक वगैरह बना सकते हैं। और ये रहा हमारा पिच बैंड, इससे हम ट्रांसपोज कर सकते हैं, इसे ऑक्टेव प्लस कर सकते हैं। और ये कुछ शायद साउंड की मॉड्यूलेशन के लिए होगी, मुझे भी नहीं पता, अब चालू करने के बाद देखना पड़ेगा। और इस पे हम अपने फेवरेट बैंक बना सकते हैं। इनफैक्ट ओवरऑल ये एक स्टेज लेवल के कीबोर्ड जैसा ही है, पर मिडी आप लैपटॉप से इसको स्टेज पे भी यूज कर सकते हैं। आइए देखते हैं इसके साथ और हमें क्या क्या मिला है। इसके साथ हमें मिला है एक, ये जो USB से कनेक्ट होगा, ये इसका जैक, और इसकी कुछ मैनुअल बुक्स वगैरह दी हुई है शायद। ये तो मैनुअल बुक है जो मैं कभी पढ़ता नहीं, आप लोग ज़रूर पढ़ लेना। और ये रहा हमारा एक सॉफ्टवेयर मिला है इसके साथ, बिटवीन 8 ट्रैक। ये शायद मुझे लगता है कोई DAW होगा, उसी का ये ओरिजिनल की दिया हुआ है। ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में। इसको मैं चेक करता हूँ पहले कैसा है, उसके बाद इसका आपका रिव्यू ज़रूर दूंगा। थैंक यू।